गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, लेट्स कंटिन्यू विद अवर स्टडीज टॉपिक दैट वाज ग्लोब लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स। यस्टरडे वी डिस्कस्ड अबाउट व्हाट इज ग्लोब, व्हाट आर द डिफरेंट इंफॉर्मेशन वी कैन गेट फ्रॉम ग्लोब, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्लोब्स। देन आफ्टर इफ वी आर सपोज टू लोकेट एनी प्लेस ऑन द अर्थ, देन what are the different reference points are required. We didn't discuss all the reference points, but some of them we have already discussed. We made a globe, then what is that middle line? The line which are drawn horizontally are called latitudes. We have just discussed the first word, latitudes. And the middle one, 0 degree latitude, is also called equator. Equator, 0 degree latitude, which divides the earth in two equal parts or two equal halves. The upper part is called, which is in the north direction, is northern hemisphere, and the lower one is southern hemisphere. We have already discussed about this. A line as a needle which you observe in the globe is called the axis of the earth. Today we are going to discuss about some more important parallels of latitudes. What are the parallels of latitudes? What are parallels of latitudes? Yesterday we discussed all these are latitudes. All these horizontal lines are latitudes. So which are parallel to that equator? Either in the north direction or in the south direction. जो चाहे south direction में है, दक्षिण में है, चाहे फिर हमारे north direction में है, equator के, वो सारे क्या हैं? Parallels of latitudes. ये क्या हैं? Parallels of latitudes. अब कल हमने केवल पढ़ा था equator reference point के लिए, फिर हमने पढ़ा था north pole और south pole. इनके अलावा बाकी कुछ reference points क्या हो सकते हैं globe के अंदर to identify different places. तो उसमें another major parallel of latitude is at 23 and half degree north, upper direction north. ये है हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, another reference point for another important parallel of latitude. In the south also at the very same degree, 23 and half degree south, if you consider here only, then it is Tropic of Capricorn. Tropic of Capricorn. These are the two important parallels of latitudes apart from equator. Then after, another two reference points are there, important reference points are there. At 66 and a half degree north, Arctic Circle. And in the south, Antarctic Circle. So we have discussed what are latitudes, the parallel lines or the horizontal lines which are drawn on the globe. All these are imaginary lines. There are no such lines on the actual earth. Earth के ऊपर ऐसी कोई lines नहीं है. These are just to locate different places or just to know about different places by some reference points. We have drawn these lines. तो हमने कुछ लाइनें इस प्रकार की दी हैं, जो parallel lines, horizontal lines हैं, वो हमने बोली हैं parallels of latitudes.
सबसे बड़ा पैरेलल जो बिल्कुल बीचों बीच अर्थ के, वो क्या है, इक्वेटर। उसके बाद ये जो लैटिट्यूड है इसके पैरेलल बाकी लैटिट्यूड जो इंपॉर्टेंट है रेफरेंस पॉइंट के लिए, जो लोकेशन को ढूंढने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, वो क्या है हमारे, इन द नॉर्थ 20 and half degree नॉर्थ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड देयर आफ्टर 66 and half degree नॉर्थ आर्कटिक सर्कल। इन द वेरी सेम इन द साउथ, अगर दक्षिण में बात करें ऐसी दो और पैरेलल लैटिट्यूड की, तो 23 and half degree south tropic of Capricorn and at 66 and half degree south Antarctic circle. These are also helpful to know about different heat zones of the earth. ये हमारे लिए बाकी और किसी चीज के लिए जरूरी है कि हमारे यहाँ गर्मी कहाँ ज्यादा होगी, सर्दी कहाँ ज्यादा होगी, उसको जानने के लिए भी जरूरी है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है इसमें वो है हमारा हीट जोन्स ऑफ द अर्थ। विच एरियाज ऑफ द अर्थ आर गोइंग टू रिसीव मोर हीट एंड विच एरियाज आर गोइंग टू रिसीव लेस हीट देयर एज कंपेयर टू अदर एरियाज। दीज आर डिवाइडेड इनटू थ्री डिफरेंट हीट जोन्स। फर्स्ट वन इज कॉल्ड टोरिड जोन, वेयर एक्सट्रीम हीट इज फेल्ट, जहां की सूर्य की रोशनी या धूप सबसे ज्यादा महसूस की जाती है। वो कौन सा है, द एरिया बिटवीन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच का जो इलाका है, इट फेसिस द डायरेक्ट सनलाइट, दैट्स व्हाई इट रिसीव द हाईएस्ट सन रेज और द रेज ऑफ द सन, द हीट ऑफ द सन, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड द टोरिड जोन। द सेकेंड वन इज टेम्परेट जोन, अबोव ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एज वेल एज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। द रेज ऑफ द सन नेवर फेल्ट डायरेक्टली एज ऑन द इक्वेटर एज वेल एज अप टू ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। जिस प्रकार साल में कम एक बार सूर्य की रोशनी बिल्कुल सीधी इस जोन में कहीं ना कहीं हमारे ऊपर होती है, कौन से, टोरिड जोन में, लेकिन उसके बाद स्लैंटिंग रेज थोड़ा सा, जो हमारे यहां सूर्य की रोशनी है क्योंकि आवर अर्थ इज टिल्टेड, तो सीधी सूर्य की रोशनी इन जोन्स के अंदर नहीं आती, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन से नीचे की साइड, तो यहां थोड़ी तिरछी सूर्य की रेखाएं पहुंचती है जिसकी वजह से यहां हीट भी कम पहुंचती है, और टोरिड जोन में इट इज एक्सट्रीम हीट जोन, ज्यादा गर्मी होती है, उसके बाद इट टेम्परेट, नाइदर टू कोल्ड नॉर टू हीट, न तो ज्यादा गर्मी न ज्यादा सर्दी, इसके अंदर टेम्परेचर एवरेज, तो ये क्या कहलाता है, टेम्परेट जोन। देन आफ्टर वेरी लो अमाउंट ऑफ हीट इज फेल्ट एट द पोलर रीजंस। अगर हम आर्कटिक सर्कल और अंटार्कटिक सर्कल से आगे जाएं तो बहुत कम हमें सूर्य की रोशनी महसूस होती है, बिकॉज द सन रेज आर टोटली स्लांटिंग, बिल्कुल तिरछी रेखाएं जाती हैं, तो वहां तक सूर्य की रोशनी बहुत कम पहुंच पाती है, इसलिए यहां क्या होता है, इसको बोलते हैं फ्रिजिड जोन। द थर्ड वन इज एज यू नॉट द पोलर रीजंस वी फाइंड द आइस शीट्स ऑलवेज, ये अंटार्कटिक और आर्कटिक सर्कल हैं, इन पर थ्रू आउट द ईयर आइस इज देयर, यहां पूरे साल पर अगर बात करें तो बर्फ जमी रहती है, तो ये क्या कहलाता है, फ्रिजिड जोन। दीज आर द डिफरेंट पैरेलल्स विच आर इंपॉर्टेंट टू नो अबाउट डिफरेंट हीट जोन्स। नाउ टू नो मोर डिटेल्स अबाउट द लोकेशन ऑफ एनी पॉइंट वी आल्सो रिक्वायर टू नो अनदर पॉइंट्स विच आर कॉल्ड लॉन्गिट्यूड्स। टिल द टाइम वी आर जस्ट डिस्कसिंग अबाउट लैटिट्यूड्स। First we go through the definition of globe, then after the latitudes and what are the different latitudes important for us, how we can find out location through these latitudes and
how different latitudes receives the amount of heat and how they are named. These are called different heat zones. Apart from that, to find out the exact location of any place, we also know some more points which are also called longitudes or meridians, which we are going to discuss in the next class. Till that time, just go through this topic, try to understand every particular topic whatever discussed till now. If you face any problem, then you can raise your queries. Thank you and have a nice day.